Hello friends, welcome again in my YouTube channel of Biology Concepts. As you all know, we have discussed so many videos regarding the common biology topics. So in that topic, we have discussed about cell division, cell cycle, mitosis, meiosis, types of cell division. We have discussed about DNA and we have discussed in detail about the genetics topic. All the monohybrid, dihybrid crosses we have discussed, mutation, pedigree analysis. So I have uploaded all the videos regarding common biology concepts for class 10th level earlier. So in this video, I am going to tell you that my next video will start from absorption by roots. So in this video, I am going to tell only about the overview of plant physiology. Basically, what happens in plant physiology, all the processes which are taking part in plant, all the metabolic activities, you can say like this. So these are performed by the plants. So it is very important to understand the plant body. So plant body, it consists of shoot system and root system. Okay. In shoot system, what happens? Shoot is the part which is above the soil surface. And root is the part which is below the soil surface. So shoot system, it consists of so many parts like leaf, petiole, blade, apical bud, node, internodes, axillary buds and stem. So these all will together form shoot system. Ab aapke mind mein ye aa raha hoga ki shoot system ke jitne bhi parts hain, ye kya function perform karte hain hum logo ko, ye point yahan pe dekhna hai. जितने भी शूट सिस्टम प्लांट के हैं वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस को परफॉर्म करेंगे, जिसको कि हम लोग एक चैप्टर हमारे 10th लेवल पे है, बहुत डिटेल में हम लोग इसको पढ़ने वाले हैं. रिप्रोडक्शन कैसे करते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, हाउ दे आर गोइंग टू रिप्रोड्यूस, प्लांट्स में स्टोरेज कैसे होता है, किस फॉर्म में प्लांट्स अपना एक्स्ट्रा फूड स्टोर करते हैं, ट्रांसपोर्ट कैसे करते हैं, इनके पास कौन सा वैस्कुलर सिस्टम होता है, जैसे आपने जाइलम और फ्लोएम का नाम सुना होगा, और इनके पास कौन कौन से हार्मोन्स हैं. जैसे कि स्टूडेंट्स, हम लोगों के पास पर्टिकुलर फंक्शन को परफॉर्म करने के लिए पर्टिकुलर हार्मोन होता है, उसी तरह प्लांट्स के पास भी एक पर्टिकुलर हार्मोन है डिफरेंट एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए. वो हम लोग एक सेपरेट चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, उसका वीडियो मैं एक सेपरेट बनाऊंगी, दैट इज अबाउट केमिकल कोऑर्डिनेशन इन प्लांट्स, दैट इज अबाउट फाइटो हार्मोन्स. In chemical coordination, we will discuss about all the tropic and nastic movement of plants and all the plants which are found in, all the hormones which are found inside the plant. So now discuss about root system. What is the function of root? I think you all know anchorage. Anchorage means hota hai plant ko jakad ke rakhega root system. Just for upholding the roots, roots jo root system hai wo plant ko erect standing mein help karenge. एब्जॉर्प्शन करेंगे मिनरल्स और वाटर का, स्टोरेज करेंगे, ट्रांसपोर्टेशन करेंगे, और कुछ हार्मोन्स है जो कि हमारे पास रूट में ही होंगे. वो कौन से हार्मोन्स है वो हम लोग इस चैप्टर में पढ़ेंगे, फाइटो हार्मोन्स वाले चैप्टर में. एक ये पिक्चर मैंने लिया हुआ है learnhive.com से, बहुत ही अच्छा ये फ्लो चार्ट है. रूट एज एसेंशियल पार्ट ऑफ प्लांट. वाई रूट्स आर एसेंशियल पार्ट ऑफ प्लांट? बिकॉज इट हेल्प इन फिक्सेशन ऑफ प्लांट, इट एब्जॉर्ब वाटर एंड मिनरल न्यूट्रिएंट्स from the soil and it help in conduction of absorb water and mineral nutrient to the upper part of the plant. So role of water and minerals in plant. अब आपको पता है कि roots ने पानी को absorb कर लिया, minerals को absorb कर लिया, अब water और minerals को absorb करके roots करने क्या वाले हैं? तो roots को basically help करना है absorption process में. उसके बाद वाटर को ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होगी, ट्रांसपिरेशन होगा, मैकेनिकल फंक्शन होगा. तो ये तीनों प्रोसेसेस हम लोग वन बाय वन चैप्टर में पढ़ेंगे. जैसे कि फोटोसिंथेसिस, मैं एक उसका सेपरेट वीडियो पूरा डालूंगी, हालांकि मैं फोटोसिंथेसिस को भी कई पार्ट में डिस्कस कर पाऊंगी. ट्रांसपिर, क्योंकि हम लोग बहुत ही छोटे छोटे वीडियोज बना रहे हैं, 10 और 12 मिनट्स की, 15 मिनट्स मैक्सिमम हमारा है, तो बेटर है कि हम लोग एक ही चैप्टर को कई सारे छोटे छोटे पार्ट में डिवाइड करके वीडियोज अपलोड कर रहे हैं. उससे आपको इजीली समझ में भी आएंगी चीजें और हमारे पास जो कॉन्सेप्चुअल पॉइंट्स हैं वो सीखने को मिलेंगे. तो ट्रांसपोर्टेशन में मैं आपको यहाँ पे एक शॉर्ट में ओवरव्यू दे दूं कि जो भी प्लांट ट्रांसपोर्ट करते हैं वो फूड को ट्रांसपोर्ट करेंगे या फिर वाटर और मिनरल्स को करेंगे. और आपको पता है कि प्लांट्स अपना फूड किस प्रोसेस से बनाने वाले हैं? फोटोसिंथेसिस से. जो भी प्लांट्स के पास CO2 है,
वाटर है, सनलाइट है, उससे प्लांट्स ने ग्लूकोज को बनाया. ग्लूकोज एक सिक्स कार्बन कंपाउंड है, हम लोग जो फोटोसिंथेसिस डिटेल में पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगी. तो जो ये इसने ग्लूकोज को बनाया, क्या इसी ग्लूकोज को प्लांट ट्रांसपोर्ट कर देगा? नो, प्लांट्स इस ग्लूकोज को सुक्रोज में कन्वर्ट करेंगे, फिर ही ये ट्रांसपोर्ट कर पाएंगे पूरे पार्ट्स में. और आपको पता होना चाहिए फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस कहाँ पर होगी, लीव्स में होगी. उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आता है, व्हाट इज ट्रांसपिरेशन. आपने इवेपोरेशन का नाम तो खूब सुना होगा छोटे क्लासेस से. इन द सेम वे, जब भी वाटर का लॉस होता है वाटर बॉडीज से, जैसे कि रिवर्स हैं, लेक्स हैं, स्ट्रीम्स हैं, वहां से जब एक्सेस वाटर का लॉस हो रहा है, जब वहां पे सनलाइट पड़ती है तो टेम्परेचर बढ़ेगा, टेम्परेचर बढ़ेगा तो वाटर लॉस होगा इन द फॉर्म ऑफ वाटर वेपर. इन द सेम वे व्हाट हैपेंस इन प्लांट्स, एक्सेस वाटर इज गोइंग टू रिमूव फ्रॉम एरियल पार्ट ऑफ द प्लांट. अब आपके माइंड में आ रहा होगा एरियल पार्ट्स कौन से होते हैं, तो एरियल पार्ट्स स्टूडेंट्स उनको बोलते हैं जो पार्ट अबव द सॉयल सरफेस होंगे, जो पार्ट एयर में होंगे हम लोग उनको एरियल सरफेस बोलते हैं. जैसे कि हम लोग लीफ बोल सकते हैं, स्टेम बोल सकते हैं. ओके, तो लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर इज पास्ड आउट एज वाटर वेपर ड्यूरिंग द प्रोसेस ऑफ ट्रांसपिरेशन, और यू कैन से रिमूवल ऑफ एक्सेस वाटर फ्रॉम एरियल पार्ट ऑफ द प्लांट. हम लोग ये ट्रांसपिरेशन वाले चैप्टर में बहुत ही डिटेल में इसको पढ़ेंगे. उसके बाद नेक्स्ट है मैकेनिकल फंक्शन. वाटर जो है वो प्लांट्स को टर्जिडिटी भी प्रोवाइड करता है. अब आपके माइंड में ये भी आ रहा होगा कि व्हाट इज टर्जिडिटी, तो फ्रेंड्स हम लोग टर्जिडिटी को भी बहुत अच्छे से पढ़ने वाले हैं. हालांकि मैं यहाँ पे आपको शॉर्ट में बताना चाहूंगी कि टर्जिडिटी का मतलब कि प्लांट ने मैक्सिमम पानी होल्ड कर लिया है और अब प्लांट इससे ज्यादा पानी होल्ड नहीं कर पाएगा. और इसी का जस्ट अपोजिट एक टर्म हम लोग पढ़ेंगे, उसको हम लोग बोलते हैं फ्लैसिडिटी. तो ये वाले टॉपिक्स भी कि टर्जिडिटी क्या होती है, टर्गर प्रेशर क्या होता है, फ्लैसिडिटी क्या होती है, ये सारा कुछ हम लोग पढ़ने वाले हैं डिटेल में एब्जॉर्प्शन बाय रूट्स में. और प्लांट्स को स्टिफनेस ऑफ प्लांट टिश्यूज में भी मैकेनिकल फंक्शन हो जाएगा वाटर और मिनरल्स के रोल में. उसके बाद हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जो पढ़ने वाले हैं, ये तो मैंने एक छोटा सा पिक्चर लिया हुआ है, जैसे कि वाटर का एब्जॉर्प्शन कैसे होता है थ्रू रूट हेयर से. तो ये आपको इस पिक्चर में दिख रहा होगा, दिस इज रूट हेयर एंड दीज आर द सॉयल पार्टिकल्स एंड दीज ऑल आर द कॉर्टिकल सेल्स. ये वो रास्ता है जहां से सॉयल पार्टिकल्स वाटर को एब्जॉर्ब करके अंदर तक ले जा रहे हैं. और इसके लिए हमारे पास वाटर के ट्रांसपोर्टेशन के लिए जाइलम है और फूड के ट्रांसपोर्टेशन के लिए हमारे पास फ्लोएम है. ये जाइलम और फ्लोएम ही वैस्कुलर ट्रांसपोर्ट सिस्टम बनाएंगे प्लांट्स में. उसके बाद फ्रेंड्स हमारे पास अगला टॉपिक होगा केमिकल कोऑर्डिनेशन इन प्लांट्स, जिसको कि हम लोगों ने दो पार्ट में डिवाइड करा हुआ है. ट्रॉपिक मूवमेंट यहाँ पे पढ़ेंगे हम लोग और बहुत सारे हार्मोन्स पढ़ेंगे. प्लांट के जो हार्मोन्स होते हैं उनको हम लोग एक पर्टिकुलर टर्म देते हैं, जिसको कि हम लोगों ने बोला हुआ है फाइटो हार्मोन्स. तो फाइटो हार्मोन्स का क्या रोल होता है, कितने तरीके के होते हैं, हर एक हार्मोन कहाँ पे सिंथेसाइज होगा, उनका क्या फंक्शन है, वो हम लोग एक सेपरेट वीडियो में डिस्कस करेंगे. इस तरीके से फ्रेंड्स ये वीडियो सिर्फ मैंने इसलिए बनाया है, इसका एक ओवरव्यू दिया है मैंने आपको प्लांट फिजियोलॉजी का, जिसमें कि हम लोग सिर्फ ये देख रहे हैं कि प्लांट का ओवरऑल स्ट्रक्चर क्या है, प्लांट बॉडी में शूट सिस्टम क्या होता है, रूट सिस्टम क्या होता है. क्योंकि अगर आपको शूट और रूट नहीं पता है तो फिर हम लोग ये चैप्टर्स जब पढ़ेंगे तो हम लोग को प्रॉब्लम होने वाली है. तो इन चैप्टर्स को पढ़ने के पहले आप इस वाले वीडियो को जरूर देखेंगे, क्योंकि हम लोग का जो एब्जॉर्प्शन बाय रूट्स है इसमें रूट सिस्टम इन्वॉल्व होगा, ट्रांसपिरेशन में शूट सिस्टम इन्वॉल्व होगा, फोटोसिंथेसिस में शूट सिस्टम इन्वॉल्व होगा. तो बेटर है स्टूडेंट्स आप इन सारे चैप्टर्स के वीडियो में नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगी. एब्जॉर्प्शन बाय रूट हम लोग सेपरेट टॉपिक्स धीरे धीरे करके बनाएंगे और मैं अपलोड करती जाऊंगी. बेटर होगा कि आप इस वीडियो को जरूर देखें आगे के वीडियोस को पढ़ने के लिए विच आर रिलेटेड टू प्लांट फिजियोलॉजी. सो थैंक यू फ्रेंड्स फॉर लिसनिंग मी अगेन. आई वॉन्ट टू से थैंक यू ऑल ऑफ यू. सो इफ यू लाइक दिस वीडियो प्लीज हिट द लाइक बटन एंड शेयर दिस वीडियो विद योर फ्रेंड्स. आई होप वी विल मीट सून. Bye, take care.